नमस्कार, जय जगन्नाथ, वेलकम टू माय चैनल षोलना उड़िया बाय स्मिता बन्ने। तो आज मुझे आपण गोटे नुआ वीडियो शेयर करुच्ची नॉन वेज रेसिपी अच्छी। तो चिकन बिरयानी तो अल्प समय केमती हम से वीडियोटी आपण मन शेयर करची देखंतु मु मो प्रोसेस रे करची आपण मन शेयर कली आपण माने देखंतु निश्चय ट्राई करिवे देखिए बहुत कम समय रे केते सुंदर बिरयानी हेई जिवो। तो चलतु एबे देखिबा। तो आपण माने देखंतु निश्चय ट्राई करिवे। तो ये चिकेन को मु दही गोल फ्रिज रे रखी देती। ये 4टा पियाज नहीं, अदा रसुण पेस्ट, जायत्री नहीं, गोलमरिच अलेच नहीं, स्टार एनिस नहीं, आउ गुजराती अलेच दालचीनी। तो ये चाउल को पतरी देची अध घंटा पूर्व। तो ये देखो पियाज को लंबा लंबा करके काटी नेबे। सब पियाज को काटिदेवे एमती करके काटी नेबे। तो ये तो है हमर पियाज। तो ये तेल बसई देछि। तो तेल को तेल रे हाई फ्लेम रे छाणी देबे पियाज को। तो ये बसिकी टीवी देखुचंती हम टीवी भी देखुची रोषे भी करुची। तो ये रखी देती 3 घंटा पाखापाखि हम फ्रिज रख देती। तो आइस हो जाइए। तो ताको एमती बाहर करके रखीदे से ठंडा कमी जाव। तो ये से मु अदा रसुण पेस्ट देदेली। तो ये से पियाज भाजी जो पियाज देदेवे। देखो अल्प टिके पियाज रखिए से काजू रखी आउ टे पियाज भाजिया को छाड़ी काजू से देदेली। भाजिकी पियाज काजू को भाजिकी थाली रे काढ़ी नवा लेयर देला बेले दबा। तो ये से गोटे कप दही देदेवी। तो ये लुण देदेवा से काजू पियाज को काढ़ीदेवा। तो हलदी देदेली, जीरा गुंड आउ धनिया गुंड। तो ये बिरयानी मसला गोटे चामच दे देछि। तो ये लंका गुंड। तो जी राग खाते से अनुसार लंका देवे। तो ये तो हो गलानी काजू पियाज काटिदेवा। ताको एबे कौन करवा गोटा मसला से देदेवा। गुजराती अलेच दालचीनी जायत्री स्टार तो सबको देदेवा। तो ये तेल रे जो फ्राई करथली पियाज और काजू तो से तेल को ये चिकेन ने देदेवे। तो गोटे बड़ जगार बिरयानी करी। तो से जगह काढ़ी भले धोई नहीं कि डिशटा को बसईदेली। आ तेल को मो चिकेन ने दे देची। तो डिश गरम हो गले से तेल अल्प देवे। तेल कहीं तेल देची लास्ट रे बटर की घी पड़ो। तो से अल्प तेल देली। तेल रे तेजपत्र देदेवा। तेजपत्र देदेली। तो ये चिकेन को से देदेवा। देख तो ये हाई फ्लेम रे ताको बसइबे। एबे कवर करदेली फ्लेम हाई अच्छी। तो ये धनिया पत्र आ कंचा लंका आनिबा। तो ताको काटिके आमे से पकेदेवा।
ଏଠି धनिया पत्र कंचा लंका को मझिरू काटिदेवे। एमती करके आप जदि लंका गुंड तो पड़ी जदि राग अधिक खाइबा चाहते तो कंचा लंका को एमती काटिकी देदेवे। तापर धनिया पत्र को मध्य काटिकी देदेवे। And that your agent has also received six pots in one packet. But I don't know what happened. In my accounts, it shows that one item has been picked up and one item has been picked up and one item. तेबे सेत्रे पकेदेवे धनिया पत्र जदि पुदीना थी पुदीना धनिया मिसेकी पकेबे। तेबे देखो फ्लेम मीडियम करदेवे केमती पानी बाहर तो मीडियम फ्लेम करदेकी कभर करदेवे। तो ये कौन कर चाउल को तो मुझे अध घंटा पूर्व बतुरैक रखी। तो ये पानी बसईदेली पानी पकईदे लुण आ तेल गोटे चामच देदेवे कहीं चाउल लगे भल से। तो ये देखो बिरयानी गुंड मसला हाफ चामच दे दीजिए गोटा मसला देदेवे। तेजपत्र स्टार मसला दालचीनी गुजराती अलेइचा जायत्री लवंग गोलमरिच सब पकई देछि। आउ लेंबू गोटे फाड़ चुपुड़ी देकी ता चोपा सह पकई देबे। तो ये आउ फाड़े को गोटे गिनारे चुपुड़ी देबे रस बाहर करने से चोपाटा को से पकई देबे आउ मंजी को काढ़ी नेबे। तो ये देखो लुण से देली आ चीनी टिके देवी जदि लेंबू नथिबो विनेगार टिके देबे। तो ये पानी दे देबा देखो पानी देकी मिसई देली तो चीनीटा मिसी गले से उषुम पानी टिके दे देबा। देखो गरम पानी देदेली भात पानी बसई से गरम पानी दे दीजिए। तो ये कौन करी साफ्रन से देदेवी कहीं गरम पानी साफ्रन पकईदे कलर देखो जदि लेंबू पकईबानी फास्ट रू पकईदे तो अलग पकईबे तो क्षीर गरम क्षीर पकई पारे साफ्रन। तो देखो केते सुंदर कलर हो जाइए। तो ये केवड़ा वाटर बा रोज वाटर जदि केवड़ा वाटर रोज वाटर 4-5 ड्रप से पानी में मिसई देवे। तो ये पानी तो गरम हो गलानी चाउल पकईदे। तो देखो अध घंटा पूर्व चाउल बतुरई देवे देखिए बहुत बतुरी जाइए बहुत बड़ बड़ भी हम। कभर तो ये फ्लेम लो कर बसई राइसटा गोटे फुटा देले अधा आम काढ़ीदेव। ये मझे मझे चिकेन को गोलेबे। तो ये देखो राइस फुटीगला तो जस्ट टिके हेची। तो ये अधा काढ़ीदेवे ये देखो गोटे फुटा देला मु काढ़ी देछि। ये देखो अधा काढ़ीदेली तो ये फुटू थाउ हो जाऊ भात। तो ये चाउल मुझे देदेछि से तो ये से धनिया पत्र पियाज काजू को देदेवी आउ बिरयानी मसला देदेवी ऊपर आउ
ସାଫ୍ରନ୍ ୱାଟର ଦେଇଦେବା। ଦେଖନ୍ତୁ କଭର କରିଦେଲି। ତ ଇଏ ଆଉ ଟିକେ ହେଇଗଲେ ତାକୁ ଗାଳିଦେବା। ଦେଖନ୍ତୁ ଇଏ ଅଧା ଅଲରେଡ଼ି ହେଇଗଲାଣି, ତାକୁ ଗାଳି ଦେଇକି ଦେଇଦେବା। ଫ୍ଲେମ୍ ଲୋରେ ବସିଛି। ତ ଏବେ ଭାତ ତ ହେଇଗଲାଣି, ଅଧା ହେଇଗଲାଣି। ତ ଗାଳିଦେବା। ଗାଳି ଦେଇକି ସେଥିରେ ଗୋଟେ ଲେୟାର ଦେଇଦେବା ତା ଉପରେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଦେଇଦେଲେ ଏମିତି ଖେଳେଇଦେବେ, ଚାରିପଟେ ଯାକ ଖେଳେଇଦେବେ। ତାପରେ ଦେଇଦେବେ ଗୋଳେଇକି ରଖିଥିଲି ପିଆଜ, କାଜୁ, ଧନିଆ ପତ୍ର, ତାକୁ ଦେଇଦେଲି। ତାପରେ ବିରିୟାନୀ ମସଲା ଦେଇଦେବେ। ମୁଁ ଏଇଟା ଘରେ ତିଆରି କରିଛି ମସଲାକୁ, କ'ଣ କ'ଣ ମିଶେଇକି କରିଛି ସେ ରେସିପିଟା ଆପଣଙ୍କୁ କେତେବେଳେ ସେୟାର କରିବି। ତ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ସାଫ୍ରନ୍ ୱାଟର ତା ଉପରେ ଦେଇଦେଲି। ତ ଏବେ ଲୁଣ ଟିକେ ଦେଇଦେବେ ଉପରେ। ତ ଏବେ କେଉଡ଼ା ୱାଟର ଉପରେ ଦେଇଦେଲି। ତ ଏବେ ବଟର ଦେଇଦେବା, ସେଥିରେ ବଟର ହଉ କି ଘିଅ ହଉ ଯାହା ହଉ ଦେଇଦେବେ। ତ କଭର କରିଦେବେ। ତାପରେ ଗୋଟେ ଓଜନ ଜିନିଷ ଭାତ ଜାଗାରେ ପାଣି ଦେଇକି ରଖିଦେଲି, ସିଏ ଓଜନ ହେଇକି ରହିଲା ଆଉ ଗ୍ୟାସ୍ ବାହାରିବନି। ଯଦି ଆପଣ ତାୱା ଉପରେ ରଖିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତ ତାୱା ଗରମ କରିସାରିକି ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ବସେଇଦେବେ। ମୁଁ ଏବେ ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ଖାଲି ସେମିତି ବସେଇଛି। 10ରୁ 15 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ମୋର ହେଇଯିବ। ତ ଏଇଠି ରାଇତା କରିବା, ଲଙ୍କା, ଧନିଆ ପତ୍ର, ଦହି, ନାଇଁ ଲଙ୍କା, ଧନିଆ ପତ୍ର, ଲୁଣ ଆଉ ଦହି ମସଲା ପକାଇ ଦେଇକି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେଲି। ଏ ଦେଖନ୍ତୁ ଅଧା ହେଇଗଲା। ତ ଏଥିରେ ଦହି ଦେଇଦେଲି। ଦହି ଦେଇକି ଟିକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ କରିଦେଲି। ତ ଇଏ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ଆପଣ ସେଥିରେ ପାଣି ଦେଇକି ଆପଣଙ୍କର ରାଇତା ରେଡ଼ି। ତ ଗ୍ୟାସ୍ ତ ମୁଁ 15 ମିନିଟ୍ ପରେ ଅଫ୍ କରିଦେଇଥିଲି। ତ ଏବେ ଦେଖିବେ ବିରିୟାନୀ କେମିତି ହେଇଛି। ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ କେତେ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛି। ଆପଣମାନେ ଫଟାଫଟ 45 ମିନିଟ୍ସ ଭିତରେ କରିକି ରେଡ଼ି କରିକି ସବୁ ମିଶେଇକି ପ୍ରିପାରେସନ୍ ଆଉ ହେବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 45 ମିନିଟ୍ସ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ରେଡ଼ି ହେଇଯିବ ବିରିୟାନୀ। ତ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କରିକି ଖାଇପାରିବେ। ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଅଛି ଆଉ ଗୋଟା ଗୋଟା କେମିତି ଚାଉଳ ହେଇଛି। ତ ଆପଣମାନେ ଏମିତି କରନ୍ତୁ, ଖାଆନ୍ତୁ ଆଉ ମୋତେ କମେଣ୍ଟରେ ଜଣାନ୍ତୁ। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ମୁଁ ଖାଇବାକୁ ଦେଇଦେବେ, ସେ ଖାଆନ୍ତୁ। ତାପରେ ମୁଁ ଖାଇବି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଲେ ସେୟାର କଲି ଭିଡ଼ିଓଟି ବହୁତ କମ୍ ସମୟରେ ହେବ ଆଉ ଗୋଟା ଗୋଟା ଚାଉଳ ହେବ। ଯେମିତି କହିଲି ସେଇ ମେଥଡ଼ରେ କରିବେ, ଦେଖିବେ ବହୁତ ହି ଟେଷ୍ଟି ଲାଗିବ ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହିଁ ହେବ। ଆପଣମାନେ କଲେ ହିଁ ଜାଣିପାରିବେ। ଆଉ କେତେ ଟେଷ୍ଟଟା ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆଉ କରିବାକୁ ବି ବହୁତ କମ୍ ସମୟ। ତ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ କେତେ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛି। ତ ଏଠି ଖାଇବାକୁ ଦେଇଦେଇଛି, ମାନେ ଖାଇସାରିଲେ ତ ମୁଁ ଖାଇବି। ତ ଦେଖିକି ତ ପାଟିରୁ ଲାଳ ବୋହିଯାଉଛି। ତ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଚିକେନ୍ ବି ବହୁତ ହି ସଫ୍ଟ ହେଇଛି। ତ ଆପଣମାନଙ୍କ ସହ ସେୟାର କଲି ଭିଡ଼ିଓଟି, ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଟ୍ରାଏ କରିବେ। ତ ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଗୁଡ୍ ବାଏ ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ କେୟାର।